अस्सलाम वालेकुम जी। यूनिवर्सल प्रॉपर्टी नेट के प्लेटफॉर्म से मैं हूं ज़लम इस्बा। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे जी। व्यूअर्स, आज हम बात करने जा रहे हैं बहरिया ऑर्चर्ड के अंदर बेहतरीन घर बना के दिए गए हैं, जो कि 2 बेडरूम्स के अपार्टमेंट है। छोटी फैमिलीज़ के लिए बेहतरीन घर बना के दिए गए, जो कि रीजन प्राइस के अंदर है। इनकी अगर लोकेशन की अगर बात करें तो ये बहरिया ऑर्चर्ड फेस 4 G5 ब्लॉक के अंदर है, और ये कुछ अर्सा पहले डेवलपर की तरफ से यहाँ पे पोजेसन अनाउंसमेंट कर दिया गया था। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे फैमिलीज़ भी शिफ्ट हो रही हैं, तो बहुत ही ज़बरदस्त ऑप्शन है, क्योंकि इसमें 2 बेडरूम्स हैं, टीवी लॉन्च, किचन, अटैच वाशरूम दिया गया। ग्राउंड फर्स्ट सेकंड तक जो है इनकी हाइट बना के दी गई, फ्लोर वाइज ये प्लान दिया गया था। और इसमें जो है बहुत ही रीजनेबल प्राइस के अंदर आप इसको परचेज़ कर सकते हैं और रहायश कर सकते हैं, क्योंकि हमारी कोशिश ये होती है कि जो कम बजट में रहते हुए अपना घर परचेज़ नहीं कर सकते होते, तो उनके लिए एक बेहतरीन ऑप्शन लेके आएँ जो कि फ़ौरन परचेज़ करके उसमें रहायश करें। क्योंकि ओवरऑल देखा जाए पंजाब के अंदर, तो लाहौर के अंदर देखा जाए तो किसी भी सोसाइटीज़ के अंदर इस तरह की ऑप्शन प्रोवाइड नहीं की जा रही जो कि कम बजट में रहते हुए फ़ौरन रहायश की जाए। लेकिन अगर सिंगल स्टोरी भी घर देखा जाए कहीं भी, चाहे 2 मरले को या 3 मरले को या 5 मरले का हो, तो वो आपका बजट से आउट होता है, लेकिन वो आप उसको परचेज़ नहीं कर पाते। लेकिन आपको बहरिया ऑर्चर्ड के अंदर एक बहरे के लाइफस्टाइल के मुताबिक आपको ये घर प्रोवाइड की जा रहे हैं, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त हैं। आप ग्राउंड फ्लोर भी परचेज़ कर सकते हैं, फर्स्ट फ्लोर भी कर सकते हैं, सेकंड फ्लोर भी कर सकते हैं, तो इसमें यह कि आप फ़ौरन रहायश कर सकते हैं। रेडी टू मूव ऑप्शन है। तो इनकी प्राइसेस की अगर बात करें तो बहुत ही मकबूल है, क्योंकि सबसे पहले हम इसकी लोकेशन को डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि हमारे काफ़ी क्लाइंट्स को इसकी लोकेशन का आइडिया होगा। बहरिया ऑर्चर्ड के अंदर G5 ब्लॉक के अंदर ये बना के दिए गए थे, ऑर्चर्ड होम्स और जैस्मिन होम्स। क्योंकि इसकी लोकेशन अगर बात करें तो ये बहरिया ऑर्चर्ड फेस 4 G5 ब्लॉक के अंदर है। एक तो गेट नंबर 4 से आप इंटर होते हैं, राइवन रोड से, एडा प्लॉट से आ रहे हैं, तो गेट नंबर 4 से एंटर होते तो हार्डली 5 मिनट के ड्राइव पे आप इस लोकेशन पे पहुंच जाते हैं। अगर आप गेट नंबर 3 से एंटर होते हैं राइवन रोड से, तो आप डायरेक्टली जो है आप तकरीबन 1 से 2 मिनट के अंदर मैक्सिमम जो है आप इस लोकेशन पे पहुंच सकते हैं। और G5 ब्लॉक के अंदर 10 मरले के प्लॉट्स हैं, काफ़ी जो है अल्हम्दुलिल्लाह पॉपुलेटेड एरिया हो रहा है, कमर्शियल एक्टिविटी हो रही है, पार्क्स ऑपरेशन होने जा रही हैं। तो कहने का मकसद ये एक ऐसी लोकेशन है कि जो अगर आप फ़ौरन हैश भी करते हैं तो आपको जो है एक ज़बरदस्त लाइफस्टाइल देखने को मिलेगा। अगर आप कहते हैं कि हम अगर परचेज़ करके कुछ टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो वो भी अच्छी ऑप्शन रहेगी, क्योंकि इस टाइम मार्केट की सूरत हाल को देखते हुए इस टाइम जो प्राइसेस चल रही हैं वो बहुत ही मकबूल प्राइसेस हैं। क्योंकि ग्राउंड फ्लोर इस टाइम आपको तकरीबन अप्रॉक्सीमेटली जो डिमांड्स हो रही हैं वो तकरीबन 60 से 65 लाख के अंदर जो है आपको ग्राउंड फ्लोर मिलता है, जो कि 900 स्क्वायर फीट का अपार्टमेंट 2 बेडरूम्स के अंदर, टीवी लॉन्च, किचन, अटैच वाशरूम के साथ। इसके अलावा फर्स्ट फ्लोर की बात करें तो फर्स्ट फ्लोर जो इस टाइम प्राइसेस चल रही हैं वो तकरीबन 55 to 60 लाख के दरमियान जो है आपको यहाँ पे आपको फर्स्ट फ्लोर मिलता है। और अगर हम सेकंड फ्लोर की बात करें तो 50 से 52 लाख के अंदर जो है आपको सेकंड फ्लोर मिलता है। इसके अलावा जो है फ़ौरन बहरिया ऑर्चर्ड के हेड ऑफिस से आप ट्रांसफ़र करें, रहायश पजीर कर सकते हैं। तो यह है कि आपके लिए एक बेहतरीन ऑप्शन घरों के लिहाज से लेके आए हैं, कि जो कि हमारे क्लाइंट्स 2 मरले का या 3 मरले का या 5 मरले का घर परचेज़ नहीं कर सकते लमसम पेमेंट के ऊपर, तो वो ये फ़ौरन जो है कम बजट में रहते हुए अपने घर को परचेज़ करें और फ़ौरन रहायश करें। इसके अलावा यहाँ पे डेवलपर की तरफ से इंस्टॉलमेंट प्लान भी दिया जा रहा है 1 साल का, जो कि थोड़ा सा प्लान इनका चेंज होगा, लेकिन आप ये कि 3 से 4 मंथ के अंदर वो इंशाल्लाह रेडी करके पोजेसन दे देंगे। अगर आप फ़ौरन 3 से 4 महीने के अंदर पूरी पेमेंट करके पोजेसन लेना चाहते हैं तो वो भी ऑप्शन मौजूद है। अगर आप कहते हैं कि साल का प्लान करना चाहते हैं, 1 साल बाद हमने शिफ्ट होना है, तो फिर वो डेवलपर आपको 1 साल का टाइम भी यहाँ पे दे देंगे, कि जो कि आप इजीली पेमेंट कर सकते हैं। और तो ये बहुत ही अच्छी मकबूल प्राइसेस के अंदर ये चीज़ें दी जा रही हैं बहरिया ऑर्चर्ड के अंदर। और अगर आप परचेज़ करते हैं, क्योंकि इस टाइम हाईएस्ट जो बिल्डिंग बन रही बहरिया ऑर्चर्ड के अंदर, वहाँ पे 1 बेड अपार्टमेंट जो कि 430 स्क्वायर फीट का होता है, वो तकरीबन आपको 60 से 75 लाख के अंदर, मतलब 60 लाख से लेकर 75 लाख तक जो है इस टाइम जो है कमर्शियल प्रोजेक्ट्स के अंदर आपको अपार्टमेंट मिलते हैं। लेकिन उसका पोजेसन भी आपको 3 साल के बाद ही मिलना है। लेकिन ये कि आपको रेडी टू पोजेसन जो है आप इसमें परचेज़ करें, रेंट आउट करें, रहायश करें, चाहे अपने इन्वेस्टमेंट के लिहाज से देखें, तो इसको परचेज़ करके आप एक अच्छी जो है इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। मज़ीद अगर मालूमात लेना चाहते हैं ये अपार्टमेंट्स के बारे में, तो मेरे दिए गए नंबर पर आप रब्ता करें, इंशाल्लाह 1 कॉल पर आपको रिस्पॉन्स किया जाएगा। अपने हाउस को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।